दोस्तों आपके घर में कोई ना कोई ऐसा जरूर होगा जो कि रात के वक्त जनरेटर चलाता होगा, मेरा मतलब सोते वक्त खर्राटे लेता होगा। तो क्या आप जानते हैं कि सोते वक्त कुछ लोग खर्राटे क्यों लेते हैं और इसकी वजह क्या होती है? तो देखिए इसकी वजह ये होती है कि जब हम लोग जग रहे होते हैं तो हमारे सारे मसल्स एक्टिव होते हैं और अच्छे से काम कर रहे होते हैं, लेकिन जब हम लोग सो रहे होते हैं तब हमारी बॉडी के सभी मसल्स एकदम रिलैक्स हो जाते हैं और इसकी वजह से होता ये है कि हमारी जो विंड पाइप होती है जिससे हम लोग सांस लेते हैं वो भी थोड़ा सा श्रिंक हो जाती है, यानी कि सिकुड़ जाती है। अब ये विंड पाइप सिकुड़ती तो सभी की है, लेकिन कुछ लोगों में ऐसा होता है कि ये विंड पाइप थोड़ी ज्यादा सिकुड़ जाती है और इससे होता है ये कि हवा के फ्लो होने का रास्ता काफी छोटा हो जाता है और तब हवा इस विंड पाइप से टकराते हुए आती और जाती है और इसी टकराव की वजह से कुछ लोग खर्राटे लेने लगते हैं।